ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له। भी हमारे इस चैनल कारी यकूब फैसलाबादी को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकॉन पर क्लिक करें। जज़ाकअल्लाह। ومرشدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليظهر عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه حمد و ثنا الله جل جلاله واسطے درود و سلام امام الانبیاء حبیب خدا فخر انسانیت محسن اعداء یعنی دشمنوں کے بھی محسن پتھر مارنے والوں کو पत्थर मारने वालों को दुआएं देने वाले मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शद रहबरो रहनुमा इमाम आजम पैगंबर आजम पूरी कायनात दे कायद आजम हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम वास्ते मेरे प्यारे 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 दोस्तों बुजुर्गों भाइयों मुअज्जजीने किराम और मेरी काबिल सद एहतराम माओ मुअज्जजात बहनों अजीज तलबाए किराम व मुअज्जजात तालिबात अल्लाह दी बारगाह अंदर दुआ है कि मालिकुल मुल्क अपनी रज़ा रहमत नाल
یہ خطبہ جمعۃ المبارک اندر جو درس و تدریس دا سلسلہ، جو سبق پڑھنے پڑھانے دا سلسلہ شروع ہے اللہ دے فضل نال، اور بڑی محنت نال تسی بھی ٹائم کٹ کے آندے ہو اور میں بھی اللہ دی مہربانی نال پوری محنت اور پوری تیاری دے نال، یہ پوری زندگی دا اصول ہے میرا اللہ دے فضل نال کہ خطبہ جمعۃ المبارک دے اندر پورا جتنا اللہ توفیق دے وے بندے نو پورا جتن اور زور لا دینا چاہید ہے، وہ انشاءاللہ لائید ہے، پھر اللہ تے ڈوریاں سوٹ دے دیا نے، اللہ توکل پھر اللہ سونا توفیقاں بیان دیا دن دا ہے، اپنی محنت کرو من جد دا واجہ دا، جڑا بندہ کوشش کردہ ہے وہ پائی لیندہ ہے، اور جناب پھر اللہ تے توکل کردہ ہے، اللہ دے توکل اور بھروسے اعتماد دے مطابق اللہ بندے دی مدد کردہ ہے۔ میرے سونے ویر اللہ اکبر اللہ دیکھنا توجہ فرمانا ذرا، آج دا خطبہ جمعۃ المبارک اللہ دی توفیق نال جس طرح پچھلے جمعے گزشتہ جمعے اناؤنسمنٹ ہو چکی وہ بیان کرنا ہے، عظمت حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہما، دعاں دا نام عنہو عنہما کہنا ہے، انہا نہیں انہو بھی نہیں عنہما، جی جی سیدنا حسن اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہما، اور انہ دعاں دا نام کٹا حسنین بھی لیا جاندہ ہے، حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہما، توجہ فرمانا ذرا، اللہ اکبر اللہ، میرے اور تہاڈے پیارے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی میرے نبی دے چچا زاد حضرت عبداللہ بن عباس، صحیح سند نال روایت موجود ہے، حدیث صحیح سند نال، میرے اور تواڈے پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بارے اندر حضرت عبداللہ بن عباس فرما دے رہے، آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الحسن والحسین، سبحان اللہ، عقیقہ فرمایا میرے نبی نے عقیقہ کیتا حضرت حسن اور حضرت حسین دی طرف، فرمایا بھی کب شیل کب شیل، دو دو مینڈے دو دو چھترے، سبحان اللہ، یعنی دعاں دی طرفوں دو چھترے دو مینڈے، حضرت حسن دی طرفوں حضرت حسین دی طرفوں بھی دو چھترے میرے نبی نے عقیقہ فرمایا، اور اسے جناب اسے راوی دی دوسری حدیث ہے حضرت عبداللہ بن عباس، ادھر راوی نے صحیح بخاری شریف اندر حدیث موجود ہے، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کلمات تعوذ دے نال حسنین کریمین دم فرمایا کر دے سن، میرے نبی دم کیتا کر دے سن، سبحان اللہ، اللہ دے نبی نے فرمایا ان اباکما کان یعوذ بها اسماعیل و اسحاق، فرمایا اللہ دے نبی سونے نے کہ تہاڈے بابا تہاڈے ابا جی یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام جد الانبیاء اپنے نواسیاں نو فرماندے نے، نواسیو تہاڈے بابا جی تہاڈے ابا جی ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق نو ان کلمات دے نال دم فرمایا کر دے سن، او کلمات کیڑے نے، اگر نظر لگ جائے نظر دا دم ہی ہوئی، نظر چنگی بھی لگ جاندی ہے ماڑی بھی لگ جاندی ہے، کوئی چیز پیاری لگی نا ماشاءاللہ کہہ دیا کرو، ٹھیک ہے نا، پیاری لگے تھے ماشاءاللہ کہہ دیا کرو، اللہ نظر تو محفوظ فرماندا ہے، الغرض اللہ دے پیارے نبی آپ فرما دینے اعوذ بکلمات اللہ التامہ وَمِن كُلِّ شَيْطَانٍ وَغَامَّةٍ وَمِن كُلِّ عَيْنٍ لَامَّةٍ،
अल्लाह दे नबी इन कलिमात नाल दम फरमाया करदे सन। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला, हजरत हुसैन हसनैन करीमैन रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, इन्हां दी शान कितनी बुलंद है। हजरत उमर बिन अबू सलमा, अल्लाह अकबर, हजरत उमर बिन खताब नहीं, ये रवायत उमर बिन अबू सलमा तो है, सही सनद नाल रवायत मौजूद है। मेरे और तुहाडे प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते जदों आयत तत्हीर नादर होई, आयत तत्हीर जानदे हो, जेड़ी आयत मैं खुद भी अंदर पढ़ी है, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्ज़ा अहलल बैत ويطهركم تطهيرا। अल्लाह करीम ने आयत नाज़िल फरमाई नबी दियां बीवियां दे बारे अंदर। मैं दसांगा अगले जुमे अंदर कि अहले बैत कौन ने, फिर अहले बैत दी अजमत ते शान उस तो अगले जुमे होएगी जिवें मैं शेड्यूल दसिया है। हां जी, इस वास्ते मैं इस बात ते बहस नहीं करदा, यानी नबी दियां बीवियां दे बारे दे अंदर अल्लाह करीम ने कुरान नाज़िल फरमाया। ये आयत करीमा नाज़िल हुई नबी दियां बीवियां दे बारे दे अंदर। इधर वेखो आयत शुरू हुंदी पई है, وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ। एक तरीका, एक तरीका है, करना भी बुयूतकुन्ना, एक तरीका है। देखो फर्क है ना थोड़ा जा पढ़ लिखण दा, है जी। तो फिर लोग अपनी अपनी मर्जियां बोलियां अपनी अपनी बोलते हैं। अल्लामा इधर वेखो, अगर रुकना है तो फिर है जी नून ते जबर नू नहीं पढ़ोगे, है जी। अगर चलदिया चलदिया पढ़ना है, इधर वेखो फरमाया करुणा फी बुयूतकुन वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियतिल उला। नबी दियो बीवियो, ये पूरे रुकू दी सात ऐतां दा रुकू है। अगले जुमे अंदर अहले बैत कौन अंदर, मैं सारे दा सारा रुकू अल्लाह दे फजल नाल इंशाल्लाह सुनावांगा तर्जमे और तफसीर नाल, और फिर दे नाल हदीसा नाल मुजय्यन करके अपने जनाब बयान नूं इंशाल्लाह बयान करांगा। तवज्जो फरमाना जरा, अल्लाह करीम ने छेवीं ऐत अंदर अल्लाह ने फरमाया कि मेरे प्यारे महबूब दियो बीवियो, वकरना फी बुयूतकुन नबी दियो बीवियो अपने घर अंदर करार पकड़ो, सुकून पकड़ो, वला तबर्रज ना तबर्रुज जाहिलियत उला। जहलियत वाले बनाओ, सिंगार करके बाहर नहीं निकलना, जेबुआशा अजाइश करके जहलियत अंदाज नहीं जे अपनाना, नाल वाकिन सलात वातीन जकात वातीन अल्लाह व रसूला। फरमाया नमाज कायम कर दिया रहो, जकात दे दिया रहो, अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दी अदात कर दिया रहो। ऐत भी ऐत विच भी फर्क नहीं पिया। इस ऐत दा आखिरी जुमला जिहड़ा मैं खुतबे च पढ़े, यानी नबी दियां बीवियां दे बारे च मुअन्नस दे सीगे, जमा मुअन्नस दे सीगे आ रहे ने। अल्लाह फरमाते ने ये क्यों, जो ये अहकाम क्यों बयान फरमाए ने कि इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्ज़ा अहलल बैत। अल्लाह चाहता है कि ऐ आले बैत नबी दियो घर वालियो, तुहाडे तो रिज्ज़ और बलीदगी नू शिरक दी नजासत नू बिदात और बलीदगी तो दूर कर दिता जाए। नाल फरमाया वायु तहीर
ਜ਼ਰੂਰਾਂ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਕ ਔਰ ਸਾਫ਼ ਫਰਮਾ ਦੇ ਇਹ ਅੱਲਾ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਹੈ ਐਤ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਈ ਜਦੋਂ ਐਤ ਤਤਹੀਰ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਵਜ਼ਾਹਤ ਨਾਲ ਸੁਣਾਈਏ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਯਾਨੀ ਆਲੇ ਬੈਤ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਪੂਰਾ ਖੁਤਬਾ ਹੋਏਗਾ ਇੱਧਰ ਵੇਖਣਾ ਜ਼ਰਾ ਆਲੇ ਬੈਤ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਘਰ ਵਾਲੀਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਐਤ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਈ ਇਹਨੂੰ ਐਤ ਤਤਹੀਰ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਇਸ ਐਤ ਅੰਦਰ ਇਤਨੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਤੇ ਇਤਨੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਆਜ਼ਮਤਾਂ ਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਤੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਹਸਨ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਚਾਦਰ ਤਾਣ ਲਈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਵਸੱਲਮ ਇੰਜ ਚਾਦਰ ਤਾਣ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਆਪਨੇ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਨੂੰ ਇਹ ਚਾਦਰ ਦੇ ਨੀਚੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਹਸਨ ਨੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਚਾਦਰ ਦੇ ਨੀਚੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਵੇਖਦੇ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਖੜੇ ਹੋਏ ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਅਲੀ ਤੂੰ ਵੀ ਆ ਜਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਵੀ ਆ ਕਰਕੇ ਚਾਦਰ ਦੇ ਨੀਚੇ ਹੋਏ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਹਾਉਲਾਈ ਆਲੂ ਬੈਤੀ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਆਲੇ ਬੈਤ ਨੇ ਯਾਨੀ ਵੀ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਕਿੱਥੋਂ ਕੱਢਿਆ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਵੀ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦਾ ਹੈਂਜੀ ਹੀ ਹੀ ਕੌਣ ਨੇ ਹੀ ਬੀਵੀਆਂ ਨੇ ਬੋਲੋ ਬਾਹਲੇ ਬੈਤ ਹੀ ਹੈ ਜੋ ਉਹ ਬੀਵੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਚੋਂ ਤਰਜਮਾ ਨਿਕਲਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਲੇ ਬੈਤ ਵਿੱਚ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਨਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਆਖਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਕਿਉਂ ਜੀ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਦੁਆ ਕਰ ਰਹੇ ਨਾ ਅੱਲਾ ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਕਰ ਜੇ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਆਲੇ ਬੈਤ ਸਨ ਹੈ ਜੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਹਸਨੈਨ ਕਰੀਮ ਐਨ ਵਜ਼ਾਹਤ ਤੇ ਅਗਲੇ ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਕਹਿਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਪਈ ਕਿਉਂ ਜੀ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਦਾ ਮਤਲਬ ਵੀ ਇਹਦਾ ਅੱਲਾ ਇਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਆਲੇ ਬੈਤ ਨੇ ਕੀ ਮਤਲਬ ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਹਣਿਆ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਆਖਦੇ ਹੋ ਵੀ ਨੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਕਰਕੇ ਇਹ ਹੀ ਨੇ ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੀ ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਗਏ ਜਿਵੇਂ ਬੀਵੀਆਂ ਨਾ ਇਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਚਾਲੇ ਬੈਤ ਅੰਦਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਆ ਕਬੂਲ ਹੋ ਗਈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਜਦੋਂ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਇਤਨੇ ਪਿਆਰੇ ਜੁਮਲੇ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਹਾਉਲਾਈ ਅਹਲੂ ਬੈਤੀ ਅੱਲਾ ਇਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਆਲੇ ਬੈਤ ਨੇ ਇਧਰੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮੂ ਸਲੀਮਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ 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 ਜੀ ਜੀ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮੂ ਸਲਮਾ ਯਾਨੀ ਮੀਮ ਤੇ ਅਲਫ ਤੇ ਵੀ ਪੇਸ਼ ਹੈ ਮੀਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਪੇਸ਼ ਆਏਗਾ ਉਮੂ ਸਲਮਾ ਸੀਨ ਤੇ ਜ਼ਬਰ ਲਾਮ ਤੇ ਵੀ ਜ਼ਬਰ ਮੀਮ ਤੇ ਵੀ ਜ਼ਬਰ ਇਹਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਿਹੜਾ ਬੋਲਿਆ ਮੇਰੀ ਤੇਰੀ ਅੰਮੀ ਉਮਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮੂ ਸਲਮਾ ਕਿਉਂ ਜੀ ਉਮੂ ਸਲਮਾ ਹੈ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮੂ ਸਲਮਾ ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਅਲਾ ਮਾਗੁਮ ਕਾਲਤ ਹੈ ਨਾ ਕਾਲਤ ਕਾਲਤ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅਲਾ ਮਾਗੁਮ ਯਾ ਨਬੀ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਮੈਂ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹਾਂ ਯਾਨੀ ਇਹ ਦੁਆ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ ਆਹਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਇਤਨੀ ਪਿਆਰੀ ਦੁਆ ਜੋ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਅੰਮਾ ਜਾਨ ਉਮੁਲ ਮੁਬਿਨੀਨ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮੂ ਸਲਮਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਜੋ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਮੈਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਾਲ ਅੰਤ ਅਲਾ ਮਕਾਨਿਕ وأنت إلى خير
फरमाया उम्मे सलमा उम्मे हाँ जी ओ, अगर असी उर्दू पंजाबी च कहांगे तो फिर अलग बात है, जब अरबी पढ़नी है बात फिर उम्मू है जी उम्मू सलमा ही क्या जाएगा जी जी उम्मू सलमा। अल्लाह दे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने तूती अपनी जगह ती आले बैत है ही है, तू पहले ही आले बैत है, तेरे वास्ते दुआ करने की लोड़ नहीं, तेन तो अल्लाह ने बनाया ही मेरी घर वाली है। हाँ जी आले बैत हूँ साल समझते हो ना, अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते ने قال انت على مكانك अगर काफ जेर की कहोगे फिर या मुअन्नस है, अगर रुकोगे तो फिर ना जेर पढ़नी है ना जबर पढ़नी है, वांती आला मकानिक तू अपनी जगह ते तू अपनी जगह ते सुभान अल्लाह अगे वदात फरमाई मेरे नबी ने वांती इला खैर तू ते भलाई थे पहले ही भलाई थे अल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर ते जेड़ा काला होवे ना काला अदरो सड़िया होया काला परले जान दा जेड़ा हर वेले मुकाला मली रखदा है ओने ओ हुंदा ते ओने पता भी है साडा जिला असल दे विच लिया पखर ओ इलाका साडा जामपल उधर जनाब गोया के उन्हां दी बोली च दीन उतरिया ए रवायत बयान करदा काला कहंदा है उन्हें तो नाम भी नहीं आंदा, वो तो उम्मे सलमा ही कहेगा राम दे थले जेर पड़ेगा है जी उम्मे है जी ओके उम्मे सलमा दिया ने अल्लाह दे नबी हजूर ने दुआ की थी ना अल्लाहुमा हा उला अहलु बैती ते आखे उम्मे सलमा दिया ने के अल्लाह दे रसूल मैं भी इन्हां दे नाल अल्लाह दे नबी फरमाया वेखो तर्जमा वे करदा अल्लाह दे नबी फिरा परा रहो अहले बैत बणदी वधी है लो ए तर्जमा किया अंदर जो साड़ उगलिया ना अल्लाह दी पना अल्लाह दी हर वेले साड़ हर वेले कालक बनना लेकिन अल्लाह दे नबी दे अल्फाज दी वजाहत और दुनिया च केड़ा इंसान है जेड़ा मेरे नबी नालों ज्यादा फसीह बलीग हो या फसाहत तो बलागत अंदर कुरान दा पहला नंबर है क्योंकि रहमान दा कलाम है फिर मेरे नबी दे बोलना च सारे जान तो ज्यादा जवामे उल कलम और सब तो ज्यादा फसाहत तो बलागत मेरे नबी दे फरमान च ने मेरे नबी दे होंठा चो निकली हुई बात अंदर मौजूद है माशाल्लाह ते गल समझ ना आवे किवें हो सकता है प्यारे नबी बात करन ओए आम बंदा गल करे गल समझ आंदी है मेरे जैसा तालिब इल्म ते गल तुहानू कली कली समझ आ रही है कि नबियां दे इमाम जेड़े मुबल्लिग आजम बन करके आए खतीब आजम बन करके आए इमाम आजम बन करके आए मेरे नबी कायद आजम बन करके आए मेरे प्यारे नबी सारे जाना तो अनोखे ते आला ते अरफा बन के आए हजूर गल करन ते समझ ना आवे एक में हो सकदा सारे नु समझ आ रही है अनपढ़ बंदा भी समझदा पिया है कि अल्लाह दे नबी ने फरमाया हाँ जी वो फरमाया कालिक उम्मे सलमा तू ते आले बैत है ही है और नाल फरमाया हुआ तू तो पहले ही भलाई दे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जी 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 मेरे प्यारे हीर अबू दाऊद शरीफ दी हदीस जवाद फरमाओ सही सनद दे नाल मेरे तेरे प्यारे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमा रहे ने मेरे प्यारे नबी खुतबा देंदे पए रहे इधरों सैयदना हसन और सैयदना हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हुमा हसनैन करीमैन अचानक नजर आए छोटे छोटे हसनैन करीमैन सुरख रंग दिया कमीजा पाइया हुई हदीस के अल्फाज सुनो सहाबा वेखते पे ने क्यों जी एक दो रावी दे नहीं इस हदीस के मैदान अंदर गल हुई है पूरे मजमे के अंदर मस्जिद नबी के अंदर खुतबा इरशाद फरमा दिया ये वाकया पेश आया है सहाबा फरमा दे ने अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इवें जनाब वेखते ने हसनैन करीमैन क्यों ही अल्लाह के प्यारे नबी दी नजर पई सुरख रंग दिया कमीजा पहनी पहनिया हुई इवें डिगदे ठहंदे ते लड़खड़ांदे आ रहे ने लड़खड़ांदे जी हुण भी डिगणगे हुण भी बच्चे जो होए छोड़े जे हां जी एवें बच्चा डिग पैंदा चलदा फिरदा तुहानू पता हां जी अल्लाह दे नबी दा उधर ध्यान हो गया खुतबा रुक गया तकरीर मेरे नबी दी रुक गई खिताब रुक गया अल्लाह दे नबी उधर वेखण लग गया हजूर नूं डर पैदा होया आप डर गया कि कहीं किधर डिगी ना पैण मेरे नवासे है ओही गल होई अल्लाह अकबर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर तो नीचे उतरे
खुतबा उठे रोकता। अल्लाह दे नबी मिंबर तो नीचे उतरे अगे चल करके हसनैन करी मैनू मेरे नबी ने उठाया। हजरत हसनैन करी मैनू दुआ नु पकड़ के मेरे नबी मिंबर ते चढ़ गए। सच फरमाया अल्लाह ने इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना। बेशक माल और औलाद अजमैश जे अजमैश इस अजमैश ने इस इन्हां दे प्यार ने मैनूं खुतबा छड्डण ते मजबूर कर दिता। अल्लाह ए जी हसनैन करीम रज़ी अल्लाहु तआला अन्हुमा इन्हां दा कितना प्यार है मेरे नबी नाल। इधर वेखिया जी हजरत अली रज़ी अल्लाहु तआला फरमांदे ने एक दिन मैं अपने बिस्तर ते सुत्ता होया चादर उत्ते लई हुई लेट रहे हैं। इधरों अल्लाह दे प्यारे नबी तशरीफ ले आए साढ़े घर। अल्लाह दे प्यारे नबी तशरीफ ले आए कहंदे ने मेरे दोआ बेटियां चो एक बेटे ने हसन ने या हुसैन ने पानी मंगया। देखो ये तो कहते ना चौदह तबक रोशन ने अजे भी सारा कुछ जो हों पे हजरत अली वेखते पहले क्यों ते सिर्फ कपड़ा ही अगे सिर्फ कपड़ा अखा दे अगे ते पता नहीं हसन पानी मंगता पाया कि हुसैन मंगते पे। अल्लाह अल्लाह हो अकबर किन्नू पता बोलो अर्श वाले अल्लाह गल समझ आ गई ना। जनाब उन्हां दोआं चो किसे एक ने पानी तलब कीता मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साडी उस बकरी वाल होए जड़ी बड़ा ही थोड़ा दुध देंदी सी। अल्लाह दे नबी अगे होए फहलबहा फदरत। अल्लाह दे नबी ने दुध चोया ते बकरी ने बड़ा ज्यादा दुध दिता। अल्लाहु अकबर बड़ा ज्यादा दुध दिता ते जिन्हें पानी मंगया सी ओ नहीं दूसरा बच्चा अगे होया। अल्लाह दे नबी ओनू पिछे हटा दिया होया इंज पिछे करके आप फरमाते ने क्या इन्हें पहले पानी मंगया सी या पहले इन्हें पानी मंगया सी पहले जिन्हें मंगया इंसाफ ते होया ना। सुभान अल्लाह वारी सिर क्यों जी एनू कहते ने वारी है। अल्लाह अकबर अल्लाह कोई झगड़ा हो वही ना। अल्लाह दे नबी ने कितनी प्यारी तरबियत फरमाई। हजूर ने उन्हें परा कर दिया खोया अपने दूसरे नु पानी पिलाया फिर दूध पिलाया फिर इनू दूध पिलाया। हजरत फातिमा वे करके कहती है सोने ये ज्यादा ही प्यार कर दे। अल्लाह दे नबी फरमाया नहीं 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 फातिमा ये गल नहीं यूं फरमाया काला बइया की वह फरमाया बेटी मैं और तू वइया की और फातिमा तू है जी इल्ली मैं वइया की और तू वह ऐ मेरे दोवें नवासे वह राखिदू ऐ जड़ा बंदा सुता होया कौन सुता है कौन सुता होया अली रजी अल्लाह हो ताला हर फरमाया फी मकादी वाहिदी यौमल क़यामा फरमाया क़यामत वाले दिन इको मकान विच जन्नत विच इकट्ठे होवांगे। हदीस सुन ली हुण सुनो एदी तहकीक और तखरीज सुनो। हदीस सनद दे एतबार नाल सही नहीं एदी सनद सही नहीं ते गल्लां सही ने क्यों जी सनद नबी पाक तक नहीं पहुंचदी गल याद रखा जी।
लेकिन गल्ला बिल्कुल दुरुस्त ने। अल्लाह के नबी भी जन्नत च, क्यों जी? मोजे प्यारे नबी दे बहुत सारे वेखे गए, क्यों जी? बकरी का मोजा, एक बकरी ने इतना दुध दिता, और उम्मे माबत की बकरी ने, क्यों जी? वह सही हदीसा चाहता है, इसे वास्ते होर हदीसा च आप दे मोजात ने, यह मोजा जरूर रूनमा होया होगा, ऐसे मोजात हो सकते ने, गल सही है, बकरी ने बड़ा दुध दिता होगा, ठीक है ना। अल्लाह अकबर, अल्लाह के नबी फरमाया, हाँ जी फरमाया, मैं और जनाब बेटी तू और ए दोनों बच्चे अली असी सारे जन्नत विच, जन्नती हैं के नहीं? नबी पाक और हजरत फातिमा, हजरत हसनो हुसैन, हसनैन करीबैन और सैयदना अली जन्नत से जान गए के नहीं? बोलो, मुसलमाना दा अकीदा, यानी गल सही है लेकिन सनद रवायत नहीं सही, सनद सही नहीं, नबी पाक तक नहीं पहुंचती, सनद नहीं पहुंचती। हाँ जी, होर हदीसा नाल मिलती जुलती बात है। अल्लाह अकबर, इधर वेखो, सही मुस्लिम शरीफ दी हदीस समाज फरमाओ, हजरत से प्यारे बराई बनी आजम रजी अल्लाह को ताला ने इस तो पहले थे बुखारी शरीफ दी हदीस है, बराई बनी आजम वाली सही मुस्लिम दी हदीस सुनाना चाहता सा। एक सहाबी फरमा दे रहे, मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे उस सफेद रंग दे खच्चर मैं चला करके ना हुजरा नबी दे कोल तक ले गया, उदे ते हसल ते हुसैन सवार सन, एक अगे ते दूसरा पिछे। ऐसे ही मुस्लिम शरीफ के अल्फाज ने, इतने तक गलबात मौजूद ने। हुण जनाब बुखारी शरीफ की हदीस हजरत बरा इब्ने आजम रजी अल्लाह तआला वाली सवात फरमाते चले जाना, हजरत बरा इब्ने आजम फरमाते, रईतुन नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाँ जी, वल हसन इब्न अली, और फरमाया मैं देखिया अल्लाह दे प्यारे नबी हसन बिन अली मेरे नबी नू मैं देखिया, हजरत हसन बिन अली कंधे हजरत कंधे उत्ते सवार ने, यकूल अल्लाह दे नबी फरमा रहे ने, अल्लाहुम्मा इन्नी अहिब्बहु फअहिब्बहु, हनी फअहिब्बहु, अल्लाह सोनिया मैं दे नाल प्यार करना, तू मैं दे नाल प्यार फरमा, अल्लाह मैं दे नाल मोहब्बत करना, तू भी दे नाल मोहब्बत कर। जी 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 जी, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने वेख दे रे, हजरैन करीमैन प्यारे नबी दे कंधिया उत्ते, ऐ देखो ना, बरा इब्ने आजम रजी अल्लाह तआला वाली हदीस है जी, ते एदा मफहूम रलदा मिलदा, लेकिन इस बात की सनद कमजोर है, हैं जी, ये सनद सही नहीं। दूसरी दी सनद सही है, जेड़ी मैं तुहानू जनाब सही बुखारी शरीफ दी हदीस सुनाई, उहदी ते सनद दे अंदर कोई कलाम हो ही नहीं सकदा। जी जी जी, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने वेख्या सनैन करीम मेरे नबी दे कंधियां उत्ते, इवें जनाब हजरत अबू हजरत उमर फरमा दे, सोनिया सवारी कितनी चंगी है, कितनी बेहतर है, अल्लाह दे नबी फरमाया, काला निमल फार साल, ये सवार भी ते चंगे ने, क्यों जी? सनद बेशक कमजोर लेकिन असल दे खिलाफ, मौलाना अब्दुर्रशीद मुजाहदाबादी कदरे असल दे खिलाफ नहीं, क्यों? कि हदीस बुखारी दी ओदे नाल मिलदा जुलदा मफहूम, क्यों जी? मिलदा जुलदा मफहूम है कि वाकई दे अंदर गल बिल्कुल सही है, कोई शक नहीं, सवारी मेरे नबी सवारी चंगी है कि नहीं, बोलो, ते सवार चढ़न वाले कंधिया ते चढ़न वाले सवार भी चंगे ने, बोलो, चंगे हैं कि नहीं? हसनैन करीम, गल समझ आई ना? गल सही है, सनद नहीं सही, हाँ जी, इस वास्ते असीं वजाहत कर दिंदे आ। इधर वेखना हजरत जनाब, हाँ जी, इधर वेखो, ये भी बुखारी शरीफ की हदीस है, हजरत अनस रज़ी अल्लाह तआला फरमाते ने, लम यकुन अहदुन अशबक बिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन अल हसन इब्न अली, फरमाया हजरत जनाब अनस फरमा देने, किसे एक नूवी हजरत हसन बिन अली नालो ज्यादा नबी दे मुशाबे नहीं देखिया, नबी नाल मिलदे जुलदे, नबी नाल मुशाबत रखदे ने, ते कौन ने? हजरत
हैं जी हसन बिन अली सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे वीरे से वास्ते दे अर्ज करदा चला जा रहा जी हसनैन करीमैन दी अजमत सुनने वालो मेरे तेरे प्यारे महबूब पैगंबर हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबी हजरत साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला ने बयान कर देने कहंदे ने के जदो ऐते मुबाला नाजल होई है मुबाला ऐते मुबाला जिसके अंदर मुबाले का चैलेंज किया गया अल्लाह करीम ने फरमाया सोनिया ये बड़िया बड़िया गल्ला करते ने अपने आप को सच्चा होने के बड़े बड़े दावे करते ने फरमाया फकुल तआलू नदउ अबनाना वा बनाकुम इन्हां नूं आखो सद्दो बुलाओ अपने बेटिया नूं जनाब अपने अपनिया बेटिया से अपने बेटिया नूं बुलाओ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जदो मोबाइले का वक्त आया दुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अलीन व फातिमा व हसनन व हुसैनन। अल्लाह के नबी ने हजरत अली नु बुलाया हजरत फातिमा नु बुलाया हसनैन करीमैन नु बुलाया। अल्लाह के प्यारे नबी बुलाने के बाद आप फरमाते ने فقال اللهم هؤلاء اهلي اے میری آل اولاد सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हुण गल समझ आई ना इसे वास्ते मैं अर्ज करना चाहना मेरे तेरे मुस्तदरक हाकम दी रिवायत आला सही हैं यानी बुखारी और मुस्लिम ने जड़ियां बड़िया कड़ी सनद दियां शरायत जड़ियां रखियां ने उन्हां शर्तां ते पूरी उतरन वाली यानी रिवायत एडी मजबूत रिवायत है। जी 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 मेरे तेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बेटी सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा कहंदियां ने एक दिन प्यारे नबी साढ़े घर तशरीफ ले आए मेरे नबी फरमाते ने ऐन बुनाया मेरे बेटे किधर गए पुत्र किधर गया यानी हसनैन करीमैन मेरे नबी लभदे फिरदे ने सैयदा फातिमा अर्ज करदियां ने सोनिया अली नाल गए कोए ने अली दे नाल गए कोए ने तुहाडे बच्चे यानी तुहाडे नवासे मेरे नबी ने उन्हां नूं लभणा शुरू कर दिता पानी पीण वाली जगह ते मेरे नबी नूं नबी ने उन्हां नूं तलाश कर लिया उन्हां कोले उन्हां दे सामने कुछ बच्चियां हुईयां खजूरां मौजूद सन जिवें खाण तों बाद बच जांदियां ने खजूरां बच्चियां हुईयां खजूरां मौजूद ने मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह दे प्यारे नबी फरमा देने अली ख्याल रखना मेरे बेटियां दा मेरे पुत्रां दा ख्याल रखी अली धुप शुरू होने तो पहले गर्मी शुरू होने तो पहले वापस आ जाना गर्मी च ना लई फिरी अली इन्हों किधरे बार आह सुभान अल्लाह प्यार से होया ना हसनैन करीम ना मैं नाल मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा इस वास्ते ते मेरे प्यारे वीर हुण गल समझदे जाया जे सनद बिल्कुल सही है। अल्लाह अकबर हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला फरमाते ने कान नबी सल्ली सल्ली वल हसन वल हुसैन अला जहरी फरमाया मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे सन हसनैन करीमैन आके मेरे नबी दी कमर मुबारक ते चढ़ गए। मुख्तसर रवाते है जी जनाब मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबा ने यानी उन्होंने फबा फबादा हुमन्नास फबादा हुमन्नासू उन्होंने जनाब लोगों ने हटाना शुरू किया कमर तो उतारना शुरू किया मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा देने हजरत फरमा देने जी आपने फरमाया हनी दऊहुमा बिअबीहुमा व उम्मी मेरे नवासिया नु छड़ दियो मेरे मां बाप इन्हां दोआं ते कुर्बान
इतना प्यार इतनी मोहब्बत मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नु इन्हां नाल इतना प्यार है। हजरत अबू हुरैरा दी हदीस है सही सनद नाल मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए। हजरत अबू हुरैरा फरमांदे ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साडे कोल एक दिन तशरीफ ले आए। मेरे नबी दे एक कंधे ते एक नवासा हजरत हसन, दूसरा दूसरे कंधे ते हुसैन। क्यों जी और रवायत जड़ी कमजोर रवायत है लेकिन सही रवायत मिलती है ना। बिल्कुल मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हां नाल इतना प्यार फरमाया। हजरत अबू हुरैरा दे रावी ने ओ लोगो मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे बारे अंदर हजरत अबू हुरैरा कहंदे ने मैं इन्नी शाहिद हां मैं अपनी अखां नाल वेखिया वा हुआ यल्सिमु हाजा मर्रतन मर्रतन। मेरे नबी दुआनू वारी वारी चुम रहे ने, मेरे नबी बोसे ले रहे ने, पपियां लेंदे पे ने, वारी वारी चुमदे पे ने। सुभान अल्लाह इतना प्यार मेरे नबी ने फरमाया। बुखारी शरीफ दी हदीस होर समात फरमा लो इब्ने अबी नुम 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 लफ्ज नून ते पेशे ऐन ते जदमे मीम दे थले अगर अरबी च कहांगे दो जेरा आन गियां है जी इब्ने अबी नुमिन ठीक है फिर इंज पढ़िया जाएगा। अगर उर्दू च पढ़ांगे अबू अबी नु अबू भी पढ़ सकते अबू नुम कहांगे नुम है जी जनाब है जी। इब्ने अबी नुम फरमांदे ने हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कोलो सवाल कीता गया कि एहराम दी हालत अंदर अगर मक्खी मार देवे बंदा मक्खी मर जाए उहदा कफारा की है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर उमर दे बेटे अब्दुल्ला गल सुनो किते रवायत इन्हां दी शान च हजरत अबू हुरैरा है किते शाना च हजरत ऐशा। मैं अगले जुमे या उस तो अगले जुमे आएगा अम्मी ऐशा कितनी अजमत बयान कर दिया ने इन्हां लोगां दी हाँ जी आहले बैत अंदर इन्हां लोगां नूं शामिल किया गया। अम्मी ऐशा इन्हां नाल कितना प्यार कर दिया ने अम्मी ऐशा दे तखयलात उन्हां दे तासर उन्हां दे जनाब हाँ जी रिमार्क्स अम्मी ऐशा दे अपने ख्यालात हाँ जी उन्हां दे बारे अंदर केडे चंगे ने इंशाला सुनोगे ते रवायतां कोई हजरत अम्मी ऐशा दियाँ कोई हजरत उमर तो इन्हां दियाँ शान हजरत अबू हुरैरा तो इन्हां दे खिलाफ ही काले बरसी जांदे ने। क्यों जी हजरत अम्मी ऐशा दे खिलाफ हजरत उमर दे खिलाफ अल्लाह माफ फरमाए अल्लाह माफ करे हाँ जी। इन्हां लो हजरत अबू हुरैरा दे बारे दे अंदर एक सड़िया होया अंदरों बाहरों कहंदा ओ रवायत बयान कीती ना हदीस दा हवाला दित्ता हजरत अबू हुरैरा दे रावी ने झगड़ा हो गया उन्होंने मेरे मामू जान दा अब्दुल रशीद मामू जान उन्होंने झगड़ा हो गया दूसरे बेलियां नाल कालियां नाल ते मामू जी होरां ने हदीसां कढ कढ के दित्तियां हजरत अबू हुरैरा दा ऐ रवायत ऐ हजरत अबू हुरैरा बयान करदे ने ते ओह की कहंदा जो वापस आ रहे ना गल अगो कोई ना आई ते जद असीं भी छोटे छोटे बच्चे नाल नाल जा रहे हैं उस बेली दे है जी ओह कहंदा आ बिलियां दे बाप दी अद्धी साली फिरदे ने ओह बोलण दा अंदाज के बिलियां दे बाप दी अद्धी साली फिरदे ने खिलाफ यहूदियां दी बिगड़ी हुई हजार गुणा गंदी नसल हां जी अल्लाह माफ फरमाए इन्हां लोगों के खिलाफ बोलते हैं जेडे लोग इन्हां दी शाना बयान करते हैं जेडे इन्हां दी अजमत के गवाह ने हदीसां अल्लाह के नबी चो सुनिया हुई जबाना चो बयान करते पे ने ये लोग इन्हां लोगों के खिलाफ बोलना है। अल्लाह अकबर हजरत अब्दुल बिन उमर गल कर रहे सा हजरत उमर दे बेटे दी इन्हां लोगों का कितना प्यार है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला दे बेटे अब्दुल्ला बिन उमर कहंदे ने अहलुल इराक यसअलूना निदुबाबे अहले इराक दी अकल तो भी जनाब मैं हैरान जावा अहले इराक ए मच्छी मक्खी दे बारे अंदर ते सवाल करदे ने वकद कतलुब नबला रसूलिल्लाह
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हां लोगां ने ते नबी दे बेटे यानी नवासे हुसैन नु कतल कर दिता है जी। गल करदे ने मक्खी मर जाए ते ओदा कफारा की है पुछदे पैर बुखारी दी रिवायत सही बुखारी शरीफ अंदाजा लाओ। अल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह। इस वास्ते अल्लाह दे नबी ने दे बाद फरमाया हजरत अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते ने मैं अल्लाह दे नबी नु आप सुनिया हजूर फरमा रहे सन दुनिया फरमाया दुनिया च दोवें मेरे फूल ने बुखारी दी हदीस है कोलो नहीं बढ़ाई अपने इतनी शान अल्लाह लोगो अल्लाह दे नबी दी ज़बान च उन्हां दी शाना बयान होन कुरान इन्हां दी अजमत ते शान उधर उतरे हैं जी। ते फिर होर कोई किस्से कहानियां उन्हूं ख्वाब आया उन्हूं ख्वाब अंदाजे ओ ख्वाब च ओ मिलिया ते ओ मिलिया है जी। ओ इधर जाण दी लोड़ की है सोणिया हदीसा सही सही हदीसा जनाब दे सामने पेश हो रही ने जी जी। अल्लाह दे प्यारे नबी दे सहाबी हजरत अबू हुरैरा फिर आ गए हजरत अबू हुरैरा رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں اقرا بن حابس انہیں دیکھا کہ اللہ دے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی حضرت حسن نو چوم دے پے نے اللہ دے نبی حضرت حسن نو بار بار چوم رہے نے سبحان اللہ سبحان اللہ تے اقرا بن حابس کہندا ہے कहिंदा जी मेरे दस पुत्र ने दस बेटे ने दस मैं ते कदे भी किसे नु नहीं चुमिया। अल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह दे प्यारे नबी ने फरमाया आप फरमाते ने मल्ला यरहम ला युरहम जेड़ा रहम नहीं करदा ओदे ते रहम कीता भी नहीं जांदा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जी मेरे प्यारे वीर हुण गल समझ आई ना प्यारे प्यारे गल सुन मेरी गल सुन जी। इस वास्ते ते मैं अर्ज करना चाहना कि मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हसन दे बारे अंदर फरमाया ए मेरा बेटा वैसे हुसैन भी जन्नत दे नौजवानों का सरदार हजरत हसन भी जन्नत दे नौजवानों का सरदार हजरत हसन सामने आए थे आप फरमाते ने मेरा बेटा ए सरदार मुसलमान दिया दो जमातां दे दरमियान सुलो करवाएगा मुसलमान दिया दो जमातां दे दरमियान सुलो करवाई के ना सुभान अल्लाह ये मेरे नबी दी पेशीन गोई। अल्लाह दे नबी ने फरमाया हाँ जी हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन हसन दर्जे दी रवायत है सही रवायत है। लोग कहते ने कई जनाब रवायत शायद सही ना हो इस तरह क्यों सही ना हो माना ही नहीं समझिया किसी ने क्यों जी माना यह है कि आप फरमाते ने हुसैन मेरा तो मैं हुसैन था जी गल समझ आ गई ऐ जे तर्जमा आपने फरमाया हुसैन मेरा तो मैं हुसैन दा हुसैन मेरे चो मैं हुसैन चो की मतलब हुसैन मेरा तो मैं हुसैन दा ये मेरी नस्ल चो एक नस्ल है। अल्लाह दे नबी ने फरमाया लड़ी है मेरी है जी मेरा ब्लड दे ब्लड सुभान अल्लाह ए जे प्यार दी बात ए जे मोहब्बत दी बात ये मोहब्बत दियां बातां फिर इंज दियां हुंदियां ने अल्लाहु अकबर अल्लाह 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 हजरत प्यारे हाँ जी अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु तआला बीमार हो गए बीमार पै गए बिस्तरे मरग ते बीमार पे हुए ने इधर मरवान तिमारदारी करने वास्ते आया दो चार पांच दस मिनट बैठे नु हो गए ते मरवान कहंदा अबू हुरैरा जितनी देर आपू इतने कट्ठे हो गई इस अरसे दे अंदर इस वक्त दे अंदर हसनैन करीमैन दी मोहब्बत तो अलावा मैं कोई तेरे अंदर काबले इतराज बात नहीं वेखी। गल सुन समझ आ गई ना वो दूसरी पार्टी का सी जरा वो दिल अंदर वो गल नहीं सी जिहड़ी साडी मोहब्बत हसनैन करीमैन नाल ते कहंदा अबू हुरैरा
ਜਦੋਂ ਦੇ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਤਿਮਾਰਦਾਰੀ ਕਰਨ ਆਇਆ, ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਹਸਨੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕਾਬਲੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਵੇਖੀ। ਹਾਂ, ਬਿਮਾਰ ਬੰਦਾ ਸੀ, ਉੱਠ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਸਨ, ਲੇਕਿਨ ਜੋਸ਼ ਆਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਨੂੰ, ਉੱਠ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ, ਬੈਠ ਗਏ, ਉੱਠ ਗਏ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਬੈਠ ਗਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੁਣ ਸੁਣ ਸੁਣ, ਮੈਂ ਗਵਾਹੀ ਦੇਣਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਇਸ ਬਾਤ ਦਾ ਗਵਾਹ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਗਵਾਹੀ ਦੇਤਾ ਗੂੰ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸਫ਼ਰ ਤੇ ਹਾਂ, ਇੱਧਰੋਂ ਹਸਨੈਨ ਕਰੀਬੈਨ ਦੇ ਰੋਣੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਸਵਾਰੀ ਨੂੰ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਚਲਾਉਂਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਤਿਮਾ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਦੇ ਕਰੀਬ ਗਏ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ, ਬੇਟੀ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਬੇਟਿਆਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਨਿਵਾਸਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਹੋ ਗਈ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿਉਂ ਰੋ ਰਹੇ ਨੇ? ਬੇਟੀ ਫਾਤਿਮਾ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਬਾਬਾ ਪਿਆਸ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਪਿਆਸ ਨਾਲ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਸੇ ਕੋਲੇ ਪਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਲੈ ਆਓ। ਸਫ਼ਰ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਾਫਲਾ ਨਾਲ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਪਾਣੀ ਹੈ ਤੇ ਲੈ ਆਓ। ਹਾਂਜੀ, ਇੱਧਰੋਂ ਸਹਾਬਾ ਨੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਸ਼ਕੀ ਦੇ ਉਲਟੇ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾ ਛੋੜੇ, ਇੱਕ ਕਤਰਾ ਵੀ ਪਾਣੀ ਦਾ ਨਾ ਨਿਕਲਿਆ। ਅਗਰ ਸਾਬਾ ਕਹਿੰਦੇ ਸੋਹਣਿਆ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਮੰਨ ਲੈਣਾ ਸੀ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਬੋਲੋ, ਮੰਨ ਲੈਣਾ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸਾਬਾ ਸੱਚੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਕਿਸੇ ਸਹਾਬੀ ਦੇ ਕਦੀ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਸਿਦਕ ਵੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਅਦਲ ਵੀ ਹੈ, ਇਨਸਾਫ ਵਾਲੇ, ਅਦਲ ਵਾਲੇ ਸਹਾਬਾ, ਸਿਦਕ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਸੱਚੇ ਸਹਾਬਾ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਸਾਹਬਾ ਨੂੰ ਇਹ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਬਾਤ ਪਾਈ ਕਿ ਮਸ਼ਕਾਂ ਉਲਟੀਆਂ ਕਰ ਦਿਓ, ਕਿਉਂ ਜੀ? ਤਾਂ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਕੋਈ ਬੇਈਮਾਨ ਇੰਝ ਨਾ ਆਖਦਾ ਫਿਰੇ ਪਾਣੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਨਿਵਾਸਿਆਂ ਨਾਲ ਦਿਲ 'ਚ ਕੋੜ, ਹਾਂਜੀ, ਕ੍ਰੋਧ ਰੱਖਦੇ ਸਨ, ਅਸਰ ਰੱਖਦੇ ਸਨ, ਲਿਆਦਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਇਵੇਂ ਮਸ਼ਕੀ ਦੇ ਉਲਟੇ ਕਰਕੇ ਵੀ ਖਾ ਛੱਡੇ, ਇੱਕ ਕਤਰਾ ਵੀ ਪਾਣੀ ਦਾ ਨਾ ਮਿਲਿਆ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਬੇਟੀ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਚੋਂ ਇੱਕ ਬੇਟੇ ਨੂੰ, ਇੱਕ ਨਿਵਾਸੇ ਨੂੰ ਦਰਾਉਰੇ ਕਰੇ ਨਾ, ਇੱਧਰ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਕਰੇ ਨਾ। ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਲਿਆ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਪਾ ਛੋੜੀ। ਉਹ ਬੱਚਾ ਜ਼ਬਾਨ ਚੂਸਦਾ ਰਿਹਾ, ਚੂਸਦਾ ਰਿਹਾ, ਸੋ ਗਿਆ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਲੈ ਬੇਟੀ ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਲੈ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਦੇ ਦੇ। ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਜ਼ਬਾਨ ਚੁਸਾਈ, ਉਹ ਵੀ ਸੋ ਗਿਆ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਸਵਾਰੀ ਨੂੰ ਕਰਦਿਆ ਹੋਇਆ, ਔਰਤਾਂ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਮਰਦਾਂ ਵਾਲੇ ਕਾਫਲੇ ਨਾਲ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਗਏ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹਜ਼ਰਤ ਹਸੈਨ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਮਰਵਾਨ ਸੁਣ ਲੈ, ਭਲਾ ਮੈਂ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕਰਾਂ? ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾ ਕਰਾਂ? ਡਾਕਟਰ ਤਫਜ਼ੀਲ ਅਹਿਮਦ ਜ਼ੈਗਮ ਮੇਰੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਨੇ, ਦੋਜ਼ਾਨੋ ਬੈਠ ਕੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਹੈਂਜੀ, ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਰਾਈਟਰ ਬਣੇ, ਬਹੁਤ ਅਪ ਹੋ ਗਏ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਬੜੀ ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਵਾ ਤਾਲਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਨ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ, ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ। ਬੜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਮੁਸੰਨਫ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਫਖਰ ਹੈ ਕਿ ਇਤਨਾ ਲਾਇਕ ਔਰ ਇਤਨਾ ਫਾਇਕ, ਇਤਨਾ ਕਾਬਿਲ ਮੇਰਾ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਦੇ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਨਾਲ ਹੈ। ਵੇਖੋ, ਲੇਕਿਨ ਕਈ ਬੰਦੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਬਣ ਵੀ ਜਾਵੇ ਨਾ ਕੋਈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਾੜ ਫੱਕਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਸੁਣੇ ਨੇ ਨਾ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਸਾੜ ਫੱਕਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਹੈਂਜੀ, ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਆ, ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਉਹਦੀ ਕਾਮਯਾਬੀ, ਉਹਦਾ ਲੈਕ ਫੈਕ ਹੋਣਾ, ਉਹਦਾ ਬੁਲੰਦ ਹੋ ਜਾਣਾ ਤੇਰੀ ਬੁਲੰਦੀ ਤੇ ਦਲਾਲਤ ਕਰਦਾ, ਤੇਰੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਤੇ, ਤੇਰਾ ਲੈਕ ਫੈਕ ਹੋਣੇ ਤੇ ਦਲਾਲਤ ਕਰਦਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਆ, ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ ਤੇ ਨਾ ਸੜਿਆ ਕਰ, ਅੰਦਰ ਸਾਫ ਨਹੀਂ ਨਾ ਤਾਂ ਸੜਦਾ, ਤਾਂ ਹਸਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਅੱਗੇ ਨਾ। ਮੈਨੂੰ ਟੈਲੀਫੋਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਫਲਾਂ ਸ਼ਾਗਿਰਦ, ਤੁਹਾਡਾ ਫਲਾਂ ਬੇਟਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਫਲਾਂ ਚੀਜ਼ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਉਹ ਮੈਂ ਹੀ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ। ਹੈ ਜੀ, ਮੈਂ ਹੋਰ ਵੱਡਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਉਂ ਜੀ? ਮੈਂ ਹੋਰ ਫੁੱਲ ਜਾਂਦਾ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਹੋਰ ਵੱਡਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਉਂ ਜੀ? ਹਾਂ ਹਾਂ ਹਾਂ, ਉਹ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਹੋਣ, ਬੇਟੇ ਹੋਣ, ਇਹ ਤੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਕਮਾਈ ਨੇ। ਬੰਦਾ ਉਸਤਾਦ ਆਪਣੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ ਤੋਂ ਪਛਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਉਂ ਜੀ? ਤੇ ਉਸਤਾਦ ਹੀ ਸੜਨ ਬਣਨ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹਦਾ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਕੋਈ ਕੌਣ ਬਣੇਗਾ?
एक अद्धा को भुल के बाणी जाए तो ओदे ते सड़ी जाए, ओदे ते सड़ी जाए। एक उस्ताद ऐसा, एक साडा शागिर्द साढ़े कोल फैसलाबाद पढ़ के गया, ते ओ जनाब यजदानी साहब की तरज लांदा सी, फिर उस मौलवी की तरज लाण लग गया। जनाब तरज लांदा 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 पिया, तकरीर करता पिया, उत्तों ओ मौलवी आ गया जिहदी तरज पिया लांदा, ते ओ मौलवी मजमे वाल जिन्ने बंदे बैठे सन ना मजमे तो इधर स्टेज ते, स्टेज वाल मुँह करके कहिंदा तरज ते लांदा पिया, इन्हों आखो ना चार चार घंटे तकरीर भी करे, चार चार घंटे तकरीर भी करे। वाह वाह वाह, मैं आख्या अपने शिगिर्द नूं फोन किया, मैं आख्या नकम्मिया है किधर तू टुर पिया, ते किहड़े बंदे दी तरद लाण लग गया अल्लाह दे बंदिया है जी, जिहड़ा बंदा सड़िया अंदरों उहनूं वारे ही नहीं तुसी लोग है अल्लाह दे बंदे, असी इंशाअल्लाह बैठे होने है जी अपने शिगिर्दां दे थापड़ियां दिंदे आ हां जी, उहनां वास्ते दुआवां करने आ, उहनां दी उहनां नूं गाइड लैण दिंदे मेरे शागिर्द ने डॉक्टर तफजील अहमद जैगम से जनाब उन्होंने किताब लिखी है, हमें हुसैन से मोहब्बत क्यों, हमें हुसैन से मोहब्बत क्यों, ओदे अंदर लिखते ने जिन नवासों को नबी ने बोसे दिए, जिन नवासों से मोहब्बत का दर्ज दिया नबी की खातिर, अपनी तहकीक के बॉक्स बंद करके इन नवासों से मोहब्बत करें, अल्लाह के नबी से मोहब्बत करने वालों में अपना नाम लिखवाएं। पूरी किताब का निचोड़ दो जुमले है जी, मेरे शागिर्द डॉक्टर तफसील अहमद जैगम ने बयान कर देता है जी, हसनैन करीमैन, हसनैन करीमैन रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, सुभानक अल्लाहुम्मा।